तो दोस्तों हम बात करेंगे, अगर किसी को फ़ीवर के साथ खांसी आ रही हो तो उसको हम कौन सी मेडिसिन्स देंगे। सिफिक्सिम 200 mg और अजिथ्रोमाइसिन 250 mg BD उसको हम सुबह शाम देंगे। पैरासीटामॉल 650 mg उसको हम 3 बार देंगे। DSR देंगे उसको हम सुबह खाली पेट। निमोसिलाइड और पैरासीटामॉल देंगे अगर उसका सर दर्द ज़्यादा हो रहा हो या गला दर्द हो रहा हो या फिर बॉडी में ज़्यादा पेन हो रहा हो तो उसको हम ज़रूरत पड़ने पे इसको देंगे। और अस्थाकाइंड DX सिरप या अस्थाकाइंड LS सिरप उसको देंगे अगर उसको सूखी खांसी आ रही हो तो अस्थाकाइंड DX देंगे। अगर उसको कफ वाली खांसी आ रही होगी तो हम उसको अस्थाकाइंड LS सिरप देंगे। ये सारी डोज एडल्ट के लिए होती हैं।